ओए, पुराने लकड़ी वाले टेबल का पेंट उखड़ गया है तो जरा घर में पड़ा एक अखरोट का टुकड़ा उठाओ, फिर टेबल पर खरोच वाले जगहों पर मुझे जोर से रगड़। मेरे अंदर की कुदरती तेल इन निशानों को खत्म कर देगी, जिससे तुम्हारा लकड़ी एकदम नया बन जाएगा। ओए, शीशे के छोटे छोटे टुकड़े उठाना मुश्किल हो रहा है तो बस एक ब्रेड का स्लाइस ले और जमीन पर थपथपा दे। मैं सारे छोटे छोटे टुकड़े अपने अंदर चिपका लूंगा। नई नवेली कप में दरार आ गया है तो टेंशन नॉट, क्योंकि मैं हूँ अंडा। और अगर तुम एग का व्हाइट लिक्विड इस टूटे हुए जगह पर लेप की तरह लगाकर बस रात भर के लिए रखकर सो जाओगे तो तुम्हारे कप का दरार गायब हो जाएगा, क्योंकि सूखने के बाद ये नेचुरल गोंद जैसा काम करने वाला है। मैं हूँ लहसुन, मुझे छीलने में अगर तुम्हारा भी हाथ चिपचिपा हो जाता है तो बस गर्म पानी में 30 सेकंड के लिए मुझे छोड़ रखो, छिलका खुद ढीला होकर निकल जाएगा।